ये क्या हुआ? हमारा पहिया गिर गया। हमारे पास तो पहिया भी नहीं है। अब हम क्या करें? नहीं, पिज़्ज़ा लगाओ। ओके, हाँ लग गया। चलो। ओह नो, ये क्या हुआ? हमारा पिज़्ज़ा। अब हम कैसे जाएंगे आगे? ओह ये लो, हम इससे जाएंगे। हाँ, पकड़ो चोर को। ओह ठुक गए। है पुलिसमैन, मैं आपकी हेल्प करता हूँ। ये लो बलून। चलो चलो चलो। अरे ये क्या? पुलिस मेरे पीछे। ये लो। ये क्या हुआ? नहीं, ये चोर तो मेरा हाथ से निकल जाएगा। ये हुरे। अच्छा चोर, अच्छा अब मैं क्या करूं? दोनों टायर पंचर हो गए। ओह बलून लगाता हूँ। अरे लग गए। अरे ये क्या हुआ? हम तो इस पर उड़ गए। ओह कोई बात नहीं। वाह कितना मजा। अरे अरे नहीं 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 नहीं। मेरी कार फिर से बेकार हो गई। हे मंकी, इस मंकी ने तो हमारा टायर ही बेकार कर दिया। आइडिया, इसके लिए ये लगाएंगे। चलो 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 चलो। अरे ये क्या हुआ इसमें? वाह बहुत ही मजा आया। क्या हुआ? शुक्रिया। ये लो नारियल, मजे से पियो। ओ, ओ,